इस घने जंगल के बीच एक छोटा सा परिवार पेड़ों की ऊंचाइयों पर बसा, अपनी ही दुनिया में। सुबह सुबह ये प्यार करने वाला पिता टहनियों पर से उतरता है। पेड़ों से वो चिपचिपा गोंद जैसा रस इकट्ठा करता है। वो जानता है यही उसके बच्चों के लिए आज का स्वाद बनेगा। फिर जंगल की झाड़ियों में से चुनता है कुछ सब्जियां, एक पका हुआ पपीता, और धीरे धीरे सब कुछ एक कटोरे में उबालता है। और फिर सबसे खूबसूरत पल आता है जब वो एक गर्मा गर्म खाना अपने नन्हे बच्चों के सामने रखता है। उनके चेहरों पर खुशी और पिता की आंखों में संतोष, क्योंकि इस जंगल में प्यार ही है जो पेट भी भरता है और दिल भी।